हेलो गाइस, चलिए बात करते हैं Redmi 8 में साउंड प्रॉब्लम के बारे में। अगर आपके फ़ोन में भी अगर ये प्रॉब्लम आ रही है, साउंड प्रॉब्लम आ रही, तो आप उसे किस प्रकार से ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम दो तरीके से आ सकती है, एक सॉफ्टवेयर के द्वारा, एक हार्डवेयर के द्वारा। अगर हार्डवेयर के द्वारा अगर ये प्रॉब्लम आपकी आती है तो आपको इसे टेक्नीशियन या सर्विस सेंटर से भी जाना पड़ेगा, तो समस्या आपकी ठीक हो जाएगी। अगर आपके इसमें सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम आती है तो आप इसे किस प्रकार से ठीक करेंगे। तो सबसे पहले क्या कीजिए, आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर देंगे, तो इससे भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर उससे भी अगर बात नहीं बनती हो तो आप अपने फ़ोन के सेटिंग में चले जाइए। सेटिंग में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में जाकर आप अपने सिस्टम को अपडेट कर दीजिए, या सिस्टम अपडेट में उसको भी अपडेट कर दीजिए। ठीक है। यही करने के बाद भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप अपने सेटिंग को लॉन्ग प्रेस कर दीजिएगा। सेटिंग में ऐप इन्फो में जाकर यहाँ स्टोरेज पे क्लिक करके यहाँ से क्लियर डाटा कर दीजिएगा। तो कोई भी अनएक्टिविटी हुई होगी या कोई भी बग आया होगा तो वो क्लियर हो जाएगा। इससे भी ये प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी और आपके फ़ोन में जो साउंड की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।